नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। कैसे आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आपको नोटिफिकेशन मिल गई होगी कि हाल ही में ग्रुप डी जो आरआरबी ग्रुप डी है 2025 की जो भर्ती होने वाली है, उसके लिए दोस्तों नोटिफिकेशन कब आएगा। तो काफ़ी स्टूडेंट हैं, काफ़ी मेरे साथी इंतज़ार कर रहे थे कि सर जो फैसला है, हाई कोर्ट का फैसला है, वो आईटीआई वालों के पक्ष में आएगा, फिर दोस्तों आपकी जो 10th पास स्टूडेंट हैं उनके हक में आएगा। तो हाल ही में जो आरआरबी ग्रुप डी है गवर्नमेंट ऑफ रेलवे के द्वारा दोस्तों नोटिफिकेशन आ चुके हैं आपके एग्ज़ाम डेट। ठीक है, स्वाभाविक बात है, आपको एग्ज़ाम की टेंशन हो रही होगी कि इससे पहले फैसला आना चाहिए था हाई कोर्ट का, उससे पहले एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपकी एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर हो चुकी है। आपकी एग्ज़ाम डेट 17 नवंबर से आपकी जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएंगे। कब तक होंगे? आपके एंड ऑफ दिसंबर तक आपके एग्ज़ाम होंगे। ध्यान रखेंगे, एग्ज़ाम डेट आपकी डिक्लेयर हो चुकी है, ध्यान रखेंगे। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी साथी हैं जो ग्रुप डी के लिए इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। आपकी जो वैकेंसी थी उसके लिए आपकी एग्ज़ाम डेट वो डिक्लेयर हो चुकी हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एग्ज़ाम डेट आपकी 17 नवंबर 2025 से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। हम भी दोस्तों हमारे जो आपका जो गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं, हम भी आपके लिए प्लान लेकर आएंगे। हम भी आपके लिए दोस्तों एग्ज़ाम का शेड्यूल लेकर आएंगे। इस भर्ती के लिए हम भी आपके लिए मेहनत करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन उनको मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।